अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू अनदर अमेजिंग वीडियो। दोस्तों आज मैंने विज़िट किया है जायका रेस्टोरेंट जो मेन रिंग रोड पेशावर में है। दोस्तों मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ दम पोख, जो काफ़ी अमेजिंग तरीका है इसके बनाने का। तो आप वीडियो पूरा देखें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि मैं इसी तरह मोर इंटरेस्टिंग वीडियो डालने वाले हूँ इस चैनल पर। السردة دي زينة.
قلت ماما واي أوكرين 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 زي ما قلنا صح.